हेलो एवरीबॉडी एंड वेलकम टू GOHASH.in। मिनिस्टर प्रियंक खरगे आईटीबीटी मिनिस्टर गुलबर्गा शहर में आए और साथ साथ उन्होंने गंगापुर रीजन जहां पर फ्लड अफेक्टेड एरिया हो चुका है वहां पर जाकर उन्होंने एरिया को इंस्पेक्ट किया। गंगापुर-इटागा कनेक्टिंग ब्रिज जो आती है वो कम्प्लीटली सबमर्ज हो चुका है। एमएलसी जगदेव गुदेदार, अनुप कुमार पाटिल, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर फॉर तरन्नुम, सुब्रह्मण्यम ऑफ पुलिस अदरुल श्रीनिवासलू जी और कई सारे लोग यहाँ पर मौजूद थे। विलेजर्स की डिमांड कंटिन्यूसली यही है कि उस ब्रिज को एलिवेट करे ताकि ये नदी का पानी नीचे से पास भी हो जाए तो लोगों को आने जाने का प्रॉब्लम ना हो सके। मिनिस्टर प्रियंक खरगे ने कहा कि आने वाले वक्त में वो जल्द से जल्द इस फ्लड वाटर के काम को करेंगे और फिर से विजिट करके एक थोरो इंस्पेक्शन करेंगे ताकि नेसेसरी रिलीफ मेजर्स हो सके। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Al Shaykh Group of Institutions, Ideal Vitchi. ಈಗ ಇದಾದ್ಮೇಲೆ ಮತ್ತೆ ಒಂದ್ಸರಿ ಬರ್ತೀನಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರವಾಹ ಕಮ್ಮಿ ಆಗಿದೆ ಆಯ್ತು ಇದು ನೀರಿನ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಟೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ ಲ್ಯಾಬ್ ಟೆಸ್ಟ್ ಇವ್ರ ಇಒ ಯಾರು RWS ಬಂದಿದೆ ಅಲ್ಲ ನಿಮ್ಗೆ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಆಪರೇಟಿಂಗ್ ಪ್ರೊಸೀಜರ್ ಬಂದಿದೆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Al Shaykh Group of Institutions, Ideal Vitchi.